दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना। बर्फ़ हटा रहा है ये तो। ओ भाई सारी बर्फ़ हटा दी इसने तो इतनी ठंड में। इसके लिए लाइक कर दो दोस्तों, एक लाइक तो बनता है इस वीडियो पे। अच्छा ये तो बर्ड्स का खाना डाल रहा है, देखते हैं आगे क्या होगा। और ही बर्ड्स इतने सारी, वो आगे भाई खाने आ गए बर्ड्स तो।